निकाल दूंगा 2 मिनट में। ये लोग छुड़वा रहे हैं रिकॉर्डिंग करिए इनकी। अरे सर इंदौर तक का टिकट है जबरदस्ती ये काम में हस्तक्षेप कर रहे हैं। देखिए भगा रहे सबको। तुम जब इंदौर तक का टिकट क्यों उतार रहे हो उनको? क्यों रोक रहे हो उनको? ये देखिए टिकट इंदौर तक का टिकट उनके पास में ये पूरा गलत है पूरा। टिकट को गलत टिकट है पूरा। गलत टिकट है। कोई अनजान गांव के आदमी उनको जबरदस्ती रोक रहे हो। हस्तक्षेप कर रहे हैं पूरा। रिकॉर्डिंग भी हो रही है। क्वेश्चन करो, क्वेश्चन करो। आइए इधर आप भी आ जाइए। अरे यार सुनो मेरी बात। इंदौर तक का टिकट समझ कर रहे हो? इंदौर तक का अब मैं टिकट देता हूँ राइटिंग में आपको बताता हूँ। ये आदमी को लेडीज को कैसे रोक रहे हैं जबरदस्ती? जैसा जी इधर देखिए जी आपका नाम बताइए सर। मेरा विक्की जायसवाल। विक्की जायसवाल जी ये बताएं कि क्या पूरा मामला हुआ आज आपने जब यात्रियों को चेक करने की कोशिश की तो क्या हुआ? ये मैंने 14 लोग हरिद्वार से टिकट है इनका। हरिद्वार से इंदौर का टिकट है लेकिन इनका रूट अलग है। निज़ामुद्दीन मथुरा आगरा गुना होते हुए और ये आ गए रीवा इंदौर गाड़ी में। तो डिफरेंट रूट चार्ज होता है इसमें एज़ पर रेलवे रूल्स। तो मैं उनको चार्ज करने के लिए वहीं पर चेक कर रहा था। इतने में जीआरपी का जो कांस्टेबल है बाबूलाल मीणा वो आ गए क्योंकि वो मीणा लोग थे। इस कारण मेरे को बोलने लगे इनको छोड़िए, मिल रहा है इनमें कम से कम जुर्माना भरना पड़ेगा। वो आप चार्ज बनवाइए इनका। बोले कोई चार्ज वार्ज नहीं और धक्का देके सबको भगा दिया। आप लोग साक्षात गवाएं इस चीज़ के। टिकट भी छीन लिया हाथ से, मुझे भी धक्का दिया और जितने पैसेंजर सबको धक्का दे के बाहर भगा दिया उनने और बोला जहाँ शिकायत करना हो एसपी को करना हो, जिसको करना हो कर देना मेरी। ये टिकट है इनका, ये देखिए आप। मेरे साथ मुझे धक्का दिया उनने, मेरे हाथ से टिकट छीना। जेंटलमैन इधर देखिए हमको बोलते रहिए। आप ऐसा भी था कि उनके साथ कोई उनके परिवार का सदस्य भी जो रेलवे में है वो भी साथ में था? ये है, ये सर हैं एक साथ में, ये भी रेलवे में है। इनने रिक्वेस्ट करी मुझे कि कम से कम चार्ज भरा लीजिए आप, लेकिन उनने इतनी बदतमीजी करी और धक्का देके सबको भगा दिया है। विक्की जायसवाल। मैं डिप्टी चीफ टिकट इंस्पेक्टर हूँ इंदौर में। नहीं तो मामला क्या है, मैं तो सर के साथ आया था। मैंने कहा जो टिकट बन रहा है वो बना दीजिए, मेरा तो इसमें कुछ रोल ही नहीं था। नहीं आपके सामने पुलिस वाले ने नहीं, पुलिस वाले का मेरे को ध्यान नहीं, मेरे सर के साथ था। मेरे को उन्होंने क्या करा ये बताइए आप। सर उनका मेरा, मैं तो आपसे बात कर रहा था। उनने क्या करा ये पूछ रहे हैं आप उनके साथ थे जो यात्री थे? नहीं, मैं उनके साथ नहीं हूँ। मैं रेलवे स्टेशन पे यहाँ आया था। मुझे ये भी नहीं पता था कि वो क्या टिकट है क्या नहीं है। टिकट का तो हम पूछते नहीं है कोई आता तो। नहीं, मेरा कोई हस्तक्षेप नहीं, वो तो सर बता रहे हैं ना। मैंने तो बोला था जो टिकट बन रहा बनाइए। मिनिमम टिकट की बोला था सर। मैंने बोला था कॉम्प्रोमाइज करके छोटा मोटा टिकट जो होता है वो बना लीजिए। मैंने बोला ना आपके सामने ये बात है। आपके सामने उनने उनका नहीं बोल सकता सर। करा कि नहीं आपने देखा ये? नहीं उनका मेरे को, मैं आपके साथ था, एग्जैक्टली आपके साथ था मैं। उनने ये करा आपने देखा कि नहीं देखा? मेरे को तो सर उसकी नेम प्लेट पे लेकर, मेरा नाम हंसराज मीणा है। तो मैं तो एक एजे अपने मतलब भाई बंद आते हैं जैसे SSC उज्जैन। सर ये बताएं कि आज रेलवे स्टेशन पे हंगामा हुआ, एक पुलिस वाले ने अपने परिवार के सदस्यों को निकाल दिया और टीसी से बहस करने लगा, क्या है पूरा मामला? देखिएगा, कोई भी जीआरपी हो, आरपीएफ हो, कोई भी स्टाफ हो, हमारे स्टेशन प्रमाइसेस में अगर कोई भी विदाउट टिकट है तो हमारे जो टिकट चेकर है वो चेक कर सकता है और अगर विदाउट होता है तो उस पर एक्शन ले सकता है। अगर इस तरह का वाकया हुआ है तो हम डेफिनेट जीआरपी को बात करेंगे कि उनका एक कांस्टेबल किस तरह से अपने बंदों को हमारे टीटी के द्वारा रोके जाने के बाद में भी उसको बाहर करता है, क्योंकि वो उसके दायरे से बाहर है। क्योंकि हर किसी का एक काम है, वो उसको करना है। टीटी का काम टिकट चेकिंग करना है, आरपीएफ और जीआरपी का काम सिक्योरिटी करना है, तो वो उनको सिक्योरिटी करनी है। लेकिन इस तरह का वाकयात नहीं कर सकता है। तो हम इस मैटर को आगे तक फॉरवर्ड करेंगे और इस पर एक्शन जो भी होगा बताएंगे आपको।
सर आला अधिकारियों से के संबंध में इस पर बात करेंगे। डेफिनेट, जब क्योंकि जिस तरह का इंदौर में वाक़यात हुआ है, क्योंकि हमारा डिवीज़न रतलाम है, रतलाम डिवीज़न को हम लोग होल्ड करते हैं, तो हम ये इन्फॉर्मेशन रतलाम डिवीज़न को बताएंगे और इस तरह का वाक़यात हुआ है उनको इसकी नॉलेज दी जाएगी।